नमस्कार, मैं हूं एमपुरी गोस्वामी आपके साथ लोकहित की आवाज में आपका स्वागत है। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। इससे पहले यदि हमारा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को टच करना ना भूलें। नवरात्रि के दौरान गांव सहित क्षेत्र में धार्मिक अनुष्ठान जोरों पर चल रहे हैं, जिसमें पूरा क्षेत्र धार्मिक भजनों की धुन से गूंज रहा है। गांव में बड़ी धूमधाम से मनाए जा रहे हैं नवरात्रि के चलते सारंगपुर ब्लॉक के अंतर्गत घूमकर सुशियाड़ी में माता को विराजमान कर भक्त अपनी श्रद्धा प्रदर्शित कर रहे हैं। कहीं भाव भजन तो कहीं नाच गान के साथ आनंद ले रहे हैं। भूमिका से देवकरण नागर की रिपोर्ट।